जो प्रयोग है, यदि आप इसके पूरे फूल को ले लें, इस पूरे फूल को और इसकी पत्तियों को, इसको आप सुखा लें, सुखा करके रख लें। सुखा करके रखने के बाद में इसमें से 3-4 ग्राम को आप काढ़ा बना करके उबाल करके पिएं। और उसमें थोड़ी सी आप चाहें तो थोड़ी सी मात्रा में आप इसमें अदरक मिला सकते हैं, काली मिर्च मिला सकते हैं और तुलसी मिला सकते हैं। ध्यान रहे, तीनों में से आप जिसे चाहें उसे ले सकते हैं, जितनी मात्रा में चाहें उसे ले सकते हैं। अन्यथा सिर्फ ये गेंदा ही काफी है, औरों की आवश्यकता भी नहीं है। आपकी स्वास्थ्य के लिए और एलर्जिक प्रॉब्लम के लिए, सर्दी जुकाम खांसी के लिए एक बहुत ही अच्छी औषधि है, बहुत ही गुणकारी यह पदार्थ है। इसको उबालिए, 2-3 ग्राम को उबाल करके आप अच्छी तरह से चाय की तरह से काढ़ा बना करके पीजिए और आप देखेंगे वो काढ़ा ही नहीं, देखने में भी बहुत कलरफुल, एक बहुत अच्छी तरह से सुगंधित और बहुत ही अच्छी खुशबूदार चाय आपको मिलेगी। चाय की जगह आप इस गेंदे के फूल और पंचांग के काढ़े को पी सकते हैं। अपनी खांसी और सांस को भी आप साथ में ठीक कर सकते हैं।